अस्सलाम वालेकुम। फैसल शहजाद मौजूद हैं हेल्थी स्पीकिंग चैनल के साथ। आज हमारी खुशनसीबी है कि आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं जो कि खर्राटों का मसला है। और आप जानते हैं कि ये मसाइल हर घर में तकरीबन पाए जाते हैं। तो आज हम मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर ज़फ़र महमूद साहब के साथ, जो कि हेड ऑफ़ ENT डिपार्टमेंट हैं और इनका ताल्लुक़ LCMD के साथ है। अस्सलाम वालेकुम। I am Professor Dr. Zafar Mahmood, Head of ENT Department Unit 3 at LCMD, लियाकत कॉलेज ऑफ मेडिसिन एंड डेंटिस्ट्री। गुलशन इकबाल ब्लॉक 3 KDM मार्केट पे मेरा क्लिनिक है, जहाँ पे मैं ENT कंसल्टेशन करता हूँ। इसके अलावा MMI और दारुसत में मैं प्रैक्टिस करता हूँ। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और सर, आज जैसे मैं अपने व्यूवर्स को बता चुका हूँ कि आज का टॉपिक खर्राटों का है। तो सर, डॉक्टर साहब आप बताएं कि खर्राटे क्या है और ये सारे घर का मसाइल, हर घर में यही मसाइल दरपेश हो रहे होते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में बताइएगा और इसका ये भी बताइएगा कि इसका कोई हल निकल सकता है या नहीं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है फैसल। ये एक ऐसा बीमारी है जिसको लोग बीमारी नहीं समझते, और अक्सर लोगों को तो अगर मर्द हजरात हैं तो उनकी बीवियां डॉक्टर के पास लेके आ रही होती हैं कि डॉक्टर साहब इनके खर्राटों का इलाज करें, पूरा घर नहीं सो पाता। खर्राटे आते क्यों हैं? बेसिकली इंसान जो है नेज़ल ब्रीदर है। हम जब सोते हैं तो हम नाक से सांस लेते हैं। अब नाक किसी वजह से बंद हो जाए तो हम मुंह से सांस लेना शुरू करते हैं, और मुंह से सांस भी अगर प्रॉपर तरीके से नहीं आए तो हम एफ़र्ट करते हैं। उस एफ़र्ट करने में यानी हम ज़ोर लगाते हैं तो एक नॉइज़ प्रोड्यूस होती है जिसको हम खर्राटा बोलते हैं या फिर स्नोरिंग बोलते हैं। और जितनी ज़्यादा एफ़र्ट होगी उतना लाउड नॉइज़ होगी, यानी खर्राटे उतने ज़ोरदार होंगे। अब ये ऑब्स्ट्रक्शन कहाँ हो सकती है? ये यूजुअली या तो नाक में होगी या फिर हमारे तालू में या तालू हलक के निचले हिस्से में होती है। और इसकी वजूहात बहुत सारी होती हैं, जिसमें नाक में तो अमूमन हड्डी टेढ़ी होना या गोश्त का बढ़ जाना इसकी वजूहात हैं। इसके अलावा ओवरवेट, अमूमन मोटे हजरात को ये बीमारी होती है। बाज़ हजरात मोटे नहीं भी होते, ओवरवेट नहीं भी होते, लेकिन उसके बावजूद उनको होती है। तो उस वक्त उसका रीज़न होता है उनकी जॉ लाइन भारी हो, यानी जो हिस्सा मुंह के अंदर है, तालू है, वो भारी हो, टॉन्सिल का साइज़ बड़ा हुआ हो, या बेस ऑफ टंग ज़बान का पिछला हिस्सा हैवी हो, जिसकी वजह से जब वो लेटते हैं तो ग्रेविटी के असर से वो उनके चीज़ एयर वे में थोड़ी लटक जाती है, जिसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्शन पैदा होती है और फिर नॉइज़ प्रोड्यूस होती है, जिसको हम स्नोरिंग कहते हैं। बाज़ औक़ात तो ये स्नोरिंग ऐसी होती है कि ऐसा लगता है कि बंदा अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। और अमूमन जब ये अपनी एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच जाती है तो सांस बाकायदा रुक जाती है और इंसान की आंख खुल जाती है। अब अगर 1-2 मरतबा आंख खुल रही है तो इतनी तशवीश की बात नहीं है, लेकिन अगर ये 8-10 मरतबा एटलीस्ट आंख खुल रही है तो फिर ये बीमारी होती है बाकायदा, जिसको हम कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। इसका शिकार जो मरीज़ होते हैं जिनको ऑक्सीजन कम आ रही होती है, क्योंकि बेसिकली आप सांस नहीं ले पा रहे तो दिमाग को ऑक्सीजन की सप्लाई कम जा रही है, लंग्स को ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल रही, तो जिसकी वजह से को हम कहते हैं एपनिया, यानी ऑक्सीजन की कमी, जिसकी वजह से मुख्तलिफ इंसान के जिस्म पर अफेक्ट होते हैं। यानी अगर वो ओवर वेट है तो मज़ीद वेट बढ़ेगा, फिर दिन में सोने लगेगा, बैठे बैठे उसको नींद आ जाएगी, कोई भी काम करेगा उस पर सुस्ती रहेगी, पैरों पे सूजन आनी शुरू हो जाएगी, और जो है फेफड़ों का जो प्रेशर है वो हाई होने लगेगा, जिसका अफेक्ट उसके दिल के बाएं हिस्से पड़ेगा, जिसकी वजह से दिल का बायां हिस्सा बढ़ना शुरू हो जाएगा, और जिसकी वजह से उसको कभी भी अचानक हार्ट अटैक हो सकता है। इसलिए हम कहते हैं जो शख्स स्नोरिंग का मरीज़ होता है वो बेसिकली एक टाइम बम पे बैठा हुआ है, जो पता नहीं किस वक्त फट पड़े और अचानक उसको हार्ट अटैक हो और वो रुखसत हो जाए सिर्फ अपनी स्नोरिंग की वजह से। तो आपने बड़ा तफसील से बताया और बड़ा इंटरेस्टिंग था। लोग इसको समझ नहीं पा रहे थे कि क्या बीमारी है या नहीं है। सर, व्यूवर्स को ये भी बताइएगा कि इसका हल क्या है। अच्छा जी, स्नोरिंग सबसे पहले तो इसका जो है ना कॉज इस्टेब्लिश किया जाता है कि वजह क्या है। वजह आया नाक में है या गले के अंदर या तालू के अंदर है। इसके कुछ टेस्ट होते हैं, जैसे CT स्कैन होता है उसकी नाक का और तालू के हिस्सों का। इसके अलावा एक टेस्ट होता है जिसको हम कहते हैं स्लीप स्टडी, जो कहते हैं सुला के उसको की जाती है। जैसे ECG होती है ना, ऐसे सुला के उसके जिस्म के साथ बहुत सारी लीडें मॉनिटर फिक्स कर दिए जाते हैं, जिसके दौरान की सोने के मुख्तलिफ़ चीज़ें रिकॉर्ड की जाती हैं, लाइक मसल मूवमेंट, ब्रीदिंग मूवमेंट, बहुत सारी चीज़ें मॉनिटर होती हैं। फिर उन चीज़ों को मॉनिटर करके एनालाइज करके रिज़ल्ट निकालते हैं कि जिस्म में कितनी ऑक्सीजन की कमी हो रही है, और फिर उसके बाद जो है उसका इलाज शुरू होता है।
اگر نیزل آبسٹرکشن ہے، ہڈی کا مسئلہ ہے یا گوشت کا مسئلہ ہے تو پھر ظاہر والے ناک کی سرجری ہوتی ہے. اگر اوور ویٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے تو ویٹ ریڈیوس کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ پھر ایک سرجری ہوتی ہے جس کو ہم U3P کہتے ہیں، یعنی بیسکلی اس میں تالو، ٹونسل اور بیس آف ٹنگ کو ہم ٹرم کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ایک مشین ہوتی ہے جس کو ہم CPAP کہتے ہیں. یہ مشین بیسکلی سوتے وقت لگائی جاتی ہے. اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے جسم میں جو ہمیں آکسیجن چاہیے سوتے وقت جتنی، وہ مینٹین رکھے. تو ایسے لوگوں کو جب تک ان کا اس کا ٹریٹمنٹ ہو اور جو کورس ختم ہو تب تک انہیں یہ CPAP لگانی پڑتی ہے تاکہ آکسیجن کی کمی نہ ہو، کیونکہ اگر آکسیجن کی کمی رہے گی تو بہت سارے سیکوینسز جو ہیں اس کے فیس کرنے پڑ جائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بھی بتائیے گا ویورز کو کہ غراٹوں کی جو آپ بیماری جیسے بتا رہے ہیں تو اس کی کیا لیولز ہیں؟ کیا کم غراٹے والے اس کو بیماری سمجھیں یا زیادہ جب یہ ہو جائے تو ڈاکٹرز کے پاس آئیں؟ اچھا جی، تھوڑے بہت خراٹے تو ہر انسان کو آ سکتے ہیں. بعض لوگوں بہت زیادہ تھکن میں بھی آ جاتے ہیں. اب خراٹے یا تو اتنے لاؤڈ ہوں کہ اس سے دوسرے کی نیند ڈسٹرب ہو رہی ہو، دوسرا انسان ڈسٹرب ہو رہا کہ وہ سو نہیں پا رہا اتنے لاؤڈ ہو، یا بعض اوقات اتنے لاؤڈ ہوتے ہیں کہ انسان خود اپنے خراٹے سن کے ڈر جاتا ہے، یا پھر خراٹوں کے دوران ایسی سانس کی آوازیں آئیں جیسے انسان کو سانس لینے پرابلم ہو. کہ بہت سے مریض آتے ہیں تو ان کے جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں انہوں نے باقاعدہ ویڈیو بنائی ہوئی ہوتی ہے ان کی سانس کی، کہ مریض کو تو پتہ نہیں لگتا لیکن سامنے والا دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب ایسا لگتا ہے جیسے آخری وقت آ گیا. تو ان کی سانس کی بہت ہو رہی ہوتی ہے مسئلہ سوتے وقت. اور بعض لوگوں کی سوتے سوتے آنکھ کھل جاتی ہے کہ سانس نہیں آ رہا. تو اگر خراٹے اتنے زوردار ہیں یا سوتے سوتے آنکھ کھل رہی ہے کہ سانس نہیں آ رہا، یا پھر جو ہے سانس دوسرا نوٹ کر رہا ہے کہ اس کا سانس کا دم ٹھیک نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ کو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی ضرور بتائیے گا ہمارے ویورز کو کہ اس کی کیا ہوم ریمیڈی ہے کوئی؟ ایک ہی ریمیڈی ہے، ویٹ کم کریں، ایکسرسائز کریں، جنک فوڈ کو اوائڈ کریں. یعنی ایسی تمام چیزوں کو اوائڈ کریں جس کی وجہ سے آپ کا ویٹ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ اس میں کی چیز ہے ویٹ کم کرنا ہے. بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو ہمارے ویورز کے لیے رہی یہ باتیں، اور مجھے امید ہے کہ ہمارے ویورز بھی اس کو سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ بیماری ہے. ویسے ہم تو اس کو مذاقی لے رہے تھے کافی عرصے سے، تو ویورز اس کو بالکل ہی ہلکا نہ سمجھیں اور اس کو بیماری ہی سمجھیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ زیادہ آپ کے گھر میں پرابلم ہے تو آپ ضرور ڈاکٹر صاحب سے مشورہ لیں. تو ویورز میں موجود ہوں KDA مارکیٹ گلشن اقبال میں، جو کہ ڈاکٹر ظفر ENT کنسلٹنٹ کلینک کے حوالے سے ہے، اور اس کا پراپر ایڈریس اور اپائنٹمنٹ لینے کا جو نمبر ہے وہ آپ کے اسکرین پہ اس وقت دکھائی دے رہا ہوگا. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ اس سے اور ENT کے متعلق کوئی بھی کسی بھی قسم کی ڈیزیز یا کسی قسم کا مشورہ لینے کے لیے پروفیسر ڈاکٹر ظفر محمود صاحب سے مشورہ لیا جا سکتا ہے ان نمبرز کے ساتھ.